हेलो माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। आपको पता लग गया होगा कि ये वीडियो में क्या होने वाला है। यस, तो कनाडा में स्नो स्टॉर्म आया है आज। सो ये सीजन का फर्स्ट स्नो स्टॉर्म है बाय द वे। एंड लुक, बहुत कौन ठंडे है? गाइस, बहुत ठंडे। सीरियसली आप लोग भी अपनी जैकेट्स पहन लो। इट्स रियली कोल्ड। और अभी बताया गया है कि स्नो पड़ने वाली अप टू 45 सेंटीमीटर्स। गाइस सुबह के 4 बजे से रेगुलर बर्फ पड़ रही है। अभी बज रहे हैं दोपहर के शायद 1 या 1:30 और ये है कि शाम के 6 बजे तक पड़ेगी। या क्रेजी है। अभी अगर आप लोग वाला शॉट हम लोग डालेंगे, जब हम घर से निकले थे इतनी बर्फ थी हमारे घर के इधर, नी तक की थी। यहाँ पे तो फिर भी लोगों ने साफ कर दिया, गाड़ी चल चल के हट गई है, बट बहुत बर्फ है। बहुत ज्यादा बर्फ है। ऐसे में बस हॉट चॉकलेट मिल जाए तो हम जा रहे हैं हॉट चॉकलेट पीने। Yes, क्योंकि इससे बेहतर मौसम कुछ और हो नहीं सकता हॉट चॉकलेट के। you're right. So देख रहे हो ना आपकी हम लोग कितने ज्यादा लाइक वी नीड टू हैव समथिंग हॉट। तो हमने कहा चलो चलते हैं तो बिल्कुल बाहर। ऑल दो स्टार्टिंग में आपने क्लिप्स देखी होंगी कि घर के गेट में कितनी ज्यादा बर्फ पड़ चुकी थी। सो दिस इज हाउ इट इज। एंड जस्ट लुक एट दिस। तो हम लोग चल रहे हैं अभी मेन रोड पे, तो इसलिए इट्स स्टिल लाइक रियली गुड। अदरवाइज फुटपाथ आर फुल। तो हैव अ लुक गाइस कि स्नो कितनी ज़्यादा पड़ चुकी है। तो अब ये कंडीशन है इसकी, और अभी ये रात भर और पड़ना है। आई नो लाइक अभी मेरे को लिटरली बहुत मज़े आ रहे हैं क्योंकि मुझे घर से निकलते हुए थोड़ा ही टाइम हुआ है और मैं फुली पैक्ड हूँ। आपको दिख रहा होगा आई एम वेयरिंग माई स्नो जैकेट राइट नाउ। सो येस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ रियली गुड विंटर वेयर, ताकि ऐसे स्नो स्टॉर्म आए और आपको ठंड ना लगे। तो शायद इसी वजह से मुझे ठंड नहीं लगी और मैं इंजॉय कर रही हूँ। और ये मेरा आई थिंक जब से मैं कनाडा में आई हूँ इट्स द सेकेंड स्नो स्टॉर्म जो मुझे देखने को मिला है। सो आई एम लाइकिंग इट और मुझे अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। और आपको देख के लग रहा होगा, लुक एट ऑल दिस, ओह माय गॉड, दिस इज ओह माय गुडनेस। आई एम गोना आस्क हिम टू हेल्प मी। कैन यू हेल्प मी? ओह माय गॉड गाइज, यही टाइम है घर पे ना बैठे। अगर आप भी किसी ऐसी जगह पे स्नो आ रही है, प्लीज अपना काम अब स्किप कर सकते हो एंड एंजॉय दिस मोमेंट, क्योंकि you know this is the time we are young and we can have fun as much as we can, so they don't waste time. और चलो जल्दी से चलते हैं टिम हॉर्टन्स। बैंड बज चुकी है, हाथ ठंडे हो चुके हैं। लेट्स गो। आई नो कैमरा एंगल थोड़ा अलग है ठंड के मारे, सॉरी फॉर दैट। लेट्स गो। ये है मेन रोड की कंडीशन एज ऑफ नाउ। इसलिए गाड़ियों में विंटर टायर्स होने बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कनाडा में वेदर कब बदल जाए यू नेवर नो। This is the main road, by the way, guys. बसेस देखो कितनी स्लो चल रही है because of the snow. So the transportation is still on. Oh, it's green. Let's go. Okay. Look at this, guys. So ये हाल है यहाँ के पेट्रोल पंप का। बर्फ कितनी भी पड़े और गाड़ी में गैस पेट्रोल डीजल नहीं है
गाइस आपको आना ही पड़ेगा पेट्रोल पंप। ये देखो कैसे चल रही है गाड़ी। संभल के पकड़ू। इज इट स्लिपरी? केयरफुल या गाइस, कुछ पता ही नहीं लग रहा है कहाँ पे मतलब वो था, इन्होंने वो फुटपाथ जैसा बना रखा है ना, तो इट्स वेरी हार्ड। साइड से चलते हैं। कुछ भी हो, हॉट चॉकलेट तो लेके रहेंगे हम। हो सकता है कि वीडियो देख के माय मॉम एंड डैड विल बी लाइक हाँ हॉट चॉकलेट पीनी बहुत ज़रूरी है इतनी ठंड में, बट हाँ ज़रूरी तो है, क्या करें अब। चलो ऐसा स्नो स्टॉर्म आई थिंक ये आया था 2024 में। लास्ट ईयर तो मैं यहाँ नहीं थी क्योंकि मैं इंडिया चली गई थी, तो ये एक्सपीरियंस करने को नहीं मिला। तो ये मेरा सेकंड टाइम है। लेट्स गो टू द टिम हॉर्टन। चेक द कार्स। टिम हॉर्टन is right here. तो हम फाइनली टिम हॉर्टन्स पहुँच चुके हैं। So we ordered these stuff. So that's our coffee and that's his. And we ordered the bagel and some crispy chicken sandwich, and that's the view. So we finally got the hot chocolate and this is the weather outside. Oh my goodness, look at this. अरे बहुत दिक्कत हो रही है ऐसे में चलने में। Look at this. So I hope guys you enjoyed watching this video. And अभी तो स्नो अच्छे से पड़ी नहीं है, अभी शाम के 6 बजे या 7-8 बजे तक और पड़नी है। So अगर पॉसिबल होगा आई विल ट्राई टू एड ऑन दैट क्लिप। और अब देख सकते हो मेरा मुंह हिल भी नहीं रहा है। आई कैन नॉट इवन टॉक प्रॉपरली बिकॉज इट्स रियली फ्रीजिंग कोल्ड एंड आई हैव टू गो इनसाइड द हाउस क्विकली बिफोर आई गेट सिक। ओके, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय। कितनी ज़्यादा बर्फ है और ऐसे जाना पड़े। This is really bad. Oh my god. This is really bad. Well, the snow is up to here. Okay, let's go. Bye. See you.